बेनाड्रिल सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, बंद नाक, छींक आना, आंखों से पानी आना और नाक बंद होने या बंद होने से राहत देता है। ये नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बलगम को भी पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। बेनाड्रिल सिरप को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति और दवा के प्रति आपकी प्रतिक्रिया पर निर्भर करेगी। आपको ये दवा